कौन सा वकीके पे कितने जानवर ज़बह करें? देखिए, इसमें दो बातें हैं। अगर लड़का है तो उसकी तरफ से दो जानवर ज़बह किए जाएं, दो बकरे या दो बकरियां। और अगर लड़की है तो उसकी तरफ से एक बकरी या एक बकरा ज़बह किया जाए। और दो की गुंजाइश ना हो तो? अगर दो की गुंजाइश ना हो तो एक बकरा या एक बकरी भी बच्चे की तरफ से ज़बह की जा सकती है। इसमें कोई हरज की बात नहीं है, क्योंकि ये वाजिब और ज़रूरी नहीं है, मुस्तहब है। अगर गुंजाइश है तो कर ले, गुंजाइश ना हो तो कोई हरज की बात नहीं है। और एक की भी गुंजाइश नहीं है तो हम वो भी ना करें तो इसमें भी कोई हरज वाली बात नहीं, कोई गुनाह नहीं मिलेगा, क्योंकि ये मुस्तहब है। मुस्तहब अमल करेंगे सवाब मिलेगा, ना करेंगे तो कोई गुनाह नहीं है।